Hello everyone, welcome to GeoMind. Today we are going to start the part second of sedimentary petrology, and in this video we are going to discuss conglomerate and shale. So in the previous video, as you know, the first lecture of sedimentary petrology, we discussed the introduction to sedimentary petrology. What are sedimentary rocks, right? And what are the classification, basic classification of sedimentary rocks, such as clastic and non-clastic, right? And then we discuss the application of sedimentology. For example, provenance. Provenance is a major application of sedimentology. And in order to know the paleoclimatic history, provenance study is used, right? So, such as heavy mineral assemblages, how heavy minerals indicate the paleo environment. We discuss that. Then we discuss the stages of formation of sedimentary rock. For example, weathering, erosion, transportation, deposition, burial, lithification, and diagenesis. We discussed all these. Moving on, we discussed the Wentworth scale, okay, or you could say the grain size scale. जिसमें हमने discuss किया था, phi क्या होता है, और phi के formula में minus log क्यों होता है, right? ये सब हमने discuss किया था. Then we discuss the sedimentary environments in brief. Okay? For example, fluvial environment, glacial environment, right? जैसे कि continental environment में आपका lake, alluvial, desert, glacial environment आता है. ठीक है, ये environment वो environment होते हैं जहां पे आपकी deposition होती है, जहां पे आपके sedimentary rocks बनते हैं. Right? For example, delta, beaches, tidal flats. और मरीन एनवायरनमेंट की बात करें तो डीप सी फैंस, कॉन्टिनेंटल शेल्फ, रीफ्स, राइट, कॉन्टिनेंटल मार्जिन, स्लोप्स, ऑल दिस वी डिस्कस्ड. वी आल्सो डिस्कस द बायोजेनिक रॉक्स एंड टाइप्स ऑफ बायोजेनिक रॉक्स. फॉर एग्जांपल लाइमस्टोन, राइट, चर्ट, कोल, ऑल दिस वी डिस्कस्ड, राइट. सो दिस वॉज द ब्रीफ आइडिया अबाउट द sedimentary rock in the first lecture. Now in this lecture we will go a little bit deep and we will talk about these two rocks, conglomerate and shale, and in the part third we will discuss the sandstone. Now sandstone is a very important sedimentary rock, and we will make a new video, that is part third, for that topic only. Okay, so first of all we will discuss that what is conglomerate. Now as you know, in the Wentworth scale, or you could say the grain size scale, if the fragments are larger than 2 millimeter, okay, then we call the sediment as gravel, or that fragment as gravel. Now gravel ko bhi humne classify kar rakha hai pebble, cobble and boulder mein, again, okay, so we have classified the gravel into pebble, cobble and boulder, and we will see that pebble is actually 4 to 64 millimeter in size, cobble is little bit bigger, and boulder is the biggest gravel, okay, and granule is the smallest gravel. To jo rock gravel se milke bani hoti hain unko hum bolte hain conglomerate, theek hai. Aur ek aur rock hoti hai breccia. To breccia aur conglomerate kya hota hai ye bhi hum discuss karenge, theek hai. Lekin ek bar hum aage badhne se pehle, जो मैकेनिकल ओरिजिन की रॉक्स होती हैं, यानी कि ये जो रॉक्स होती हैं डेट्रिटल रॉक्स जो होती हैं टेरिजिनस ओरिजिन की, उनका एक बेसिक क्लासिफिकेशन है बेस्ड अपॉन द ग्रेन साइज. अगर 2 मिलीमीटर से बड़े पार्टिकल से रॉक्स मिलके बनती हैं तो उनको हम बोलते हैं रुडेशियस रॉक्स, जिसमें हमारी कॉन्ग्लोमरेट आएगी, राइट, कॉन्ग्लोमरेट और ब्रेक्शिया आएगी. इफ द पार्टिकल साइज इज बिटवीन 2 to 1/16 मिलीमीटर, ओके, which we say that it is sand, or Latin में sand को बोलते हैं arenite. So arenite से मिलके बना है arenaceous, okay. Similarly Latin में gravel को बोलते हैं rudite, so that's why we have named the term rudaceous, okay. तो arenaceous जो rocks होती हैं we call, such as sandstone is a arenaceous rock. Similarly if the particle size is smaller than 1/16 millimeter, we call them as lutaceous or argillaceous rocks, such as shale, mudstone, right, siltstone, all these rocks are
argillaceous or lutaceous rocks. Okay, so this was the definition, this was the classification, a broad classification. So conglomerate ki baat kare to conglomerate is actually formed by gravel. Gravel koi se bhi ho sakta hai, pebble ho sakta hai, cobble ho sakta hai, boulder ho sakta hai, granules ho sakte hain. Now what is the difference between breccia and conglomerate? Conglomerate jo hota hai hamara, wo hota hai rounded particles se jo milke bana hota hai. Okay, so if the gravel are rounded in nature, okay, unka shape jo hota hai wo round hota hai, so we call it as conglomerate. Whereas breccia, in breccia the clasts or the fragments of which the breccia is made up of are angular in shape. Okay, so you can see yahan pe jitne bhi fragments hain wo angular shape mein, okay, sharp hain ye angular fragments. So this is the difference between breccia and conglomerate, although they both are rudaceous rocks. Okay, this you have to remember. So here you can see, yahan pe aap dekh sakte ho apne sediments hain. Ye wala sediment aapka angular sediment hai aur ye fir lithify hua aur ye milke ban gaya aapka breccia. If you see here, these are the sediments. आप अगर नदी के किनारे जाओगे तो आपको pebbles मिलेंगे, ठीक है, boulders मिलेंगे, rounded shape के अगर होंगे तो वो future में जाके करोड़ों साल बाद जाके क्या होंगे, lithify होके they will make the conglomerate. Okay, conglomerate. So ये बात रही है आपकी breccia and conglomerate के बीच का difference. Okay, and here you can see the gravels, right, and their sizes. वहीं अगर sand होगा तो sandstone मिलके बनेगा. Now sandstone is a very important topic. ये आपके part 3 में आएगा, remember. तो subscribe करना ना भूले और share करना ना भूले channel को. Okay. Also note that the term rubble is applied to assemblages of loose angular fragments. Okay. तो जहाँ पे कभी rubble आएगा तो rubble आपको देखना है कि अगर ग्रेवल साइज के एंगुलर फ्रैगमेंट्स हैं, लूज, ओके, दे आर नॉट लिटिफाइड यर, सो वी कॉल इट एज रबल. अगेन देयर इज वन मोर पॉइंट कि जो ब्रेक्शिया होता है, ब्रेक्शिया जनरली आपका सेडमेंटरी होता है, बट नॉट ऑल ब्रेक्शियाज आर सेडमेंटरी ओरिजिन, ओके, नॉट टेरिजिनस ओरिजिन. फॉर एग्जाम्पल टेक्टोनिक ब्रेक्शियाज भी होते हैं. फॉर एग्जाम्पल जैसे कहीं पे आपका फॉल्ट अगर क्रिएट हो रहा है, राइट, फॉल्टिंग हो रही है तो आपको फॉल्ट ब्रेक्शिया भी देखने को कहीं पे मिलता है. ओके, दे आर प्रोड्यूस्ड बाय टेक्टोनिक एक्टिविटी. ऑल्सो लार्ज वेल राउंडेड पार्टिकल ऑफ वॉल्केनिक ओरिजिन आर कॉल्ड एग्लोमरेट. ओके, दिस यू हैव टू रिमेंबर कि अगर जो फ्रेगमेंट्स हैं, ग्रेवल साइज के फ्रेगमेंट्स हैं, वो वॉल्केनिक ओरिजिन के हैं, वॉल्केनोक्लास्टिक हैं, एंड देन दे आर मेकिंग द कॉन्ग्लोमरेट टाइप ऑफ रॉक, देन दैट कॉन्ग्लोमरेट रॉक विल बी कॉल्ड एज एग्लोमरेट. ओके, एग्लोमरेट. सो मूविंग ऑन, अब हम बात करते हैं कि जो कॉन्ग्लोमरेट होता है, कॉन्ग्लोमरेट रॉक्स होती है, वो टोटल जो सेडमेंटरी रॉक्स हैं उसका सिर्फ 1% बनाती हैं. ये आपको ध्यान में रखना है. शेल इज द मोस्ट अबंडेंट सेडमेंटरी रॉक्स. This you have to remember. Okay. अब हम बात करते हैं genetic classification of conglomerate की. Now conglomerate, अगर हम genetic classification की बात करें, यानी कि जो उनका origin है उसके basis पे अगर हम बात करें, तो we have divided the conglomerate into 4 basic types: epiclastic, pyroclastic, cataclastic, and meteoric. So if you talk about the epiclastic conglomerate, epiclastic conglomerate are the commonest of all conglomerate, and second, these consist of gravels of terrigenous origin. Third, the conglomerate of fluvial origin, as also those generated on the beaches by wave action, are also this type. So kehne ka matlab kya hai ki epiclastic origin ke jo conglomerate hote hain wo sabse commonest hote hain. Okay, aur epiclastic ka simple sa matlab aapko rakhna hai ki jo terrigenous origin ke hote hain, right? So terrigenous origin ke matlab ki jo प्री एग्जिस्टिंग रॉक्स के ब्रेकडाउन, वेदरिंग होने के कारण जो ब्रेकडाउन होता है, उसके बाद जो फ्रेगमेंट्स क्रिएट होते हैं और उसके बाद जो लिथिफिकेशन होता है, डायजेनेसिस होता है, उसके कारण जो रॉक कॉन्ग्लोमरेट बनता है उसको हम बोलते हैं एपिक्लास्टिक कॉन्ग्लोमरेट एंड या ब्रेक्शिया. ठीक है, तो ये आपको बहुत ध्यान में रखना है. एपिक्लास्टिक कॉन्ग्लोमरेट में भी दो तरीके के सब टाइप्स होते हैं, एक्स्ट्रा फॉर्मेशनल एंड इंट्रा फॉर्मेशनल कॉन्ग्लोमरेट. ओके,
एक्स्ट्रा फॉर्मेशन का मतलब क्या है कि जहां डिपोजिशन हो रहा है, डिपोजिशन तो एक जगह हो रहा है लेकिन जो ऑरिजिन है उन सेडिमेंट्स का वो दूसरी जगह है, राइट। फॉर एग्जाम्पल कि आपके पास माउंटेन है और माउंटेन से वेदर होके जो रॉक्स हैं वो ट्रांसपोर्ट हो रही हैं और फिर वो एक बेसिन में जाके डिपॉजिट हो रही है, दिस इज नोन एज एक्स्ट्रा फॉर्मेशनल। और इंट्रा फॉर्मेशनल क्या होता है कि जहां डिपोजिशन हुआ है वहीं से इसका ऑरिजिन हुआ है। फॉर एग्जाम्पल कि यही एक बेसिन टाइप का है, सेडिमेंट्री बेसिन है और वहीं पे उसका किसी रॉक का ब्रेकडाउन हो रहा है और वहीं पे इसका डिपोजिशन हो रहा है, इट इज नॉट मूविंग, ओके, ट्रांसपोर्ट नहीं हो रहा है ज्यादा, तो उसको हम बोलते हैं इंट्रा फॉर्मेशनल, ओके। तो इसको हम बोलते हैं पेनी कंटेम्परेनियस, ओके। पेनी कंटेम्परेनियस का मतलब होता है कि कोई भी एक्टिविटी के तुरंत बाद उसका डिपोजिशन हो जाना, ओके। फिर उसके बाद होता है वॉल्केनिक ब्रैक्शिया, तो के जो वॉल्केनिक क्लास्टिक होती है या पायरोक्लास्टिक जो रॉक्स होती है, तो सिंपल से नाम से पता चल रहा है कि पायरोक्लास्टिक का मतलब क्या होता है कि वॉल्केनिक ओरिजिन के, ओके, वॉल्केनिक ओरिजिन के जो एग्लोमरेट होते हैं उनको हम बोलते हैं पायरोक्लास्टिक ब्रैक्शिया। तो वॉल्केनिक ओरिजिन के जनरली क्या होता है, राउंडेड शेप के नहीं होते बिकॉज दे डू नॉट ट्रेवल सो फार, दैट्स वाई दे आर ब्रैक्शिया इन नेचर। डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ क्लास वी हैव ऑटोब्रैक्शिया, ओके, ब्रेकअप ऑफ विस्कस पार्सली कंजीव लावा, ओके, एंड देन यू हैव हियालो क्लास्टिक, हियालो का मतलब था ग्लासी, ग्लासी सेडिमेंट्स के ग्लासी फ्रेगमेंट्स से बने होते हैं जो ब्रैक्शिया उनको बोलते हैं हियालो क्लास्टिक। देन वी हैव कैटाक्लास्टिक ब्रैक्शिया, कैटाक्लास्टिक का मतलब होता है कि जो टेक्टोनिक ओरिजिन से होते हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल जैसे लैंडस्लाइड के कारण या फॉल्ट के कारण जो ब्रैक्शिया मिलकर बनता है उसको हम बोलते हैं कैटाक्लास्टिक ब्रैक्शिया। फॉर एग्जाम्पल जैसे टेंसाइल स्ट्रेसेस के कारण, लैंडस्लाइड्स के कारण जो एंगुलर फ्रेगमेंट्स बन गए और फिर वो लिथिफाई हो गए उसको हम बोलेंगे लैंडस्लाइड ब्रैक्शिया, ओके। और टेक्टोनिकिज्म के कारण जैसे फॉल्ट के कारण या क्रिस्टल मूवमेंट्स के कारण अगर हमारी ब्रैक्शिया बनती है तो उसको हम बोलते हैं टेक्टोनिक ब्रैक्शिया, ओके। सिमिलरली हमारा मेटियोरिटिक ब्रैक्शिया होता है और सोल्यूशन ब्रैक्शिया होता है। सोल्यूशन ब्रैक्शिया इज सिंपल, जो कहीं पे अगर लाइमस्टोन है, कुछ पार्ट लाइमस्टोन का सॉल्युबल है कुछ इनसॉल्युबल है और उसके कारण जो एंगुलर फ्रेगमेंट्स बढ़ जाते हैं फिर वो लिथिफाई हो जाते हैं, सो वी कॉल देम एज सोल्यूशन ब्रैक्शिया। मेटियोराइट इंपैक्ट ब्रैक्शिया सिंपल सा है कि अगर कोई मेटियोराइट टकराया है तो शॉक के कारण वहां पे क्रिएटर बन चुका है और शॉक के कारण जो आसपास की रॉक्स हैं, क्रिस्टल रॉक्स हैं या मेटियोराइट का जो पार्ट है वो शैटर होके ऐसे फ्रेगमेंट्स में तब्दील हो गया एंड देन इट हैज deposited and lithified into meteorite breccia. Okay, so these are different types of conglomerate and breccia. This was on genetic classification. Okay, now based upon types of clast, clast के basis पे हमने भी conglomerate और breccia को classify किया हुआ है, ठीक है। पहला आता है monomict. Monomict means if all the clast are of same material. अगर ठीक है, सेम मटेरियल के सारे क्लास्ट हैं तो उसको हम बोलेंगे मोनोमिक्ट, ओके, नाम से पता चल रहा है मोनो। फॉर एग्जांपल सारे क्लास ग्रेनाइट रॉक के हैं, ठीक है, ग्रेनाइट से ही सारे फ्रेगमेंट्स लगभग ग्रेनाइट के हैं तो उसको हम बोलेंगे मोनोमिक्ट, ओके। सेकंड बात करें पॉलीमिक्ट या पेट्रोमिक्ट, पॉलीमिक्ट का मतलब होता है कि जब क्लास्ट ज्यादा फ्रेगमेंट्स के हों, ठीक है, ज्यादा डिफरेंट टाइप्स के फ्रेगमेंट्स के हों, डिफरेंट टाइप के रॉक के बने हुए, ठीक है, जैसे कि बसॉल्ट, लाइमस्टोन, शेल, ओके, फिलाइट, तो इसको हम बोलते हैं पेट्रोमिक्ट कॉन्ग्लोमरेट, ठीक है। तो पॉलीमिक्ट में क्या होता है, डिफरेंट टाइप्स आ गए, जैसे ग्रेनाइट भी आ सकता है आपका, कुछ भी ले लो, ठीक है, लेकिन अगर बसॉल्ट है, लाइमस्टोन है, आपका शेल है एंड फिलाइट है, इन सबके फ्रेगमेंट से अगर कॉन्ग्लोमरेट या ब्रैक्शिया मिलकर बना हुआ है तो उसको हम बोलते हैं पेट्रोमिक्ट, ठीक है, पेट्रोमिक्ट कॉन्ग्लोमरेट। देन यू हैव ओलिगोमिक्ट कॉन्ग्लोमरेट, ओलिगोमिक्ट कॉन्ग्लोमरेट का मतलब होता है कि जो स्टेबल, मोस्ट स्टेबल फ्रेगमेंट से मिलके बना होता है, ठीक है, जैसे क्वार्ट्जाइट, चर्ट, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं ओलिगोमिक्ट, ठीक है। जनरली ये क्वार्ट्जोस होता है, यानी कि सबसे स्टेबल तो आपका क्वार्ट्ज ही रहता है जनरली, अगर हम बात करें जो सबसे ज्यादा मेजर होता है तो क्वार्ट्जोस, इसको भी आप बोल सकते हो, ठीक है, ओलिगोमिक्ट या क्वार्ट्जोस। इसमें क्या आपको ध्यान रखना है, मोस्ट स्टेबल फ्रैगमेंट, राइट। नाउ इफ कॉन्ग्लोमरेट इज क्लास्ट सपोर्टेड विद ऑलमोस्ट नो सीमेंट, ठीक है,
तो इसको सिंपल हम बोलते हैं कॉन्ग्लोमरेट। अगर जनरली अगर कॉन्ग्लोमरेट में ऑलमोस्ट सीमेंट कोई नहीं होता, यानी कि बीच में जो कोई मैट्रिक्स मटेरियल नहीं होता है, तो उसको हम बोलते हैं सिंपल कॉन्ग्लोमरेट। ओके, लेकिन अगर कोई कॉन्ग्लोमरेट है उसमें क्लास थोड़ा कम है और मैट्रिक्स काफी ज्यादा है, ठीक है, सीमेंट ज्यादा है, तो उसको हम बोलते हैं मैट्रिक्स सपोर्टेड कॉन्ग्लोमरेट या डायमेक्टाइट। ओके, अब आपको ध्यान में रखना है कि डायमेक्टाइट जनरली ग्लेशियल ओरिजिन टिल को भी बोलते हैं, ग्लेशियल टिल को भी बोलते हैं जो अनसॉर्टेड होती है। लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि ग्लेशियल टिल भी एक तरीके की क्या होती है, उसमें मैट्रिक्स काफी ज्यादा होता है, ठीक है। तो डायमेक्टाइट यानी कि मैट्रिक्स सपोर्टेड कॉन्ग्लोमरेट। तो द टर्म ऑर्थो कॉन्ग्लोमरेट इज समटाइम्स यूज्ड टू इंडिकेट दैट द रॉक इज क्लास सपोर्टेड। क्लास सपोर्टेड यानी कि जो मैंने बोला था सिंपल कॉन्ग्लोमरेट, और पैरा कॉन्ग्लोमरेट यानी कि डायमेक्टाइट या मैट्रिक्स कॉन्ग्लोमरेट, ठीक है, कॉन्ग्लोमरेट। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो इफ यू लुक एट दीज टू इमेजेस, यू हैव द सिंपल कॉन्ग्लोमरेट एट वन साइड एंड हियर यू हैव मैट्रिक्स सपोर्टेड या डायमेक्टाइड, इसको बोलेंगे, ठीक है। तो यहां पे आप देख सकते हो कि जो जनरली क्लास्ट हैं, क्लास्ट के बीच में आपको सिर्फ अनदर क्लास्ट या छोटे क्लास्ट दिखेंगे, लेकिन कहीं पे भी आपको मैट्रिक्स बहुत कम दिखेगा या सीमेंट बहुत कम दिखेगी। और यहां पे आपको एक टेबल के चारों तरफ सीमेंट देखने को मिल रही है, सीमेंट ही सीमेंट है, इसको हम बोलेंगे डायमेक्टाइट या मैट्रिक्स सपोर्टेड कॉन्ग्लोमरेट, राइट। सो हियर यू कैन सी, अगर अल्ट्रा स्टेबल क्लास्ट है यानी कि क्वार्ट्स है, तो क्वार्ट्जोस कॉन्ग्लोमरेट, ठीक है। अगर क्वार्ट्स के बीच में सीमेंट है तो क्वार्ट्जोस डायमेक्टाइट। अगर अल्ट्रा स्टेबल क्लास 90% से कम है, यानी कि इस वाले में तो क्या है क्वार्ट्ज जो है या बाकी जो अल्ट्रा स्टेबल जो मिनरल्स हैं वो 90% से अगर ज्यादा है, जनरली क्वार्ट्स की बात करेंगे तो क्वार्ट्जोस कॉन्ग्लोमरेट। अगर 90% से कम है क्वार्ट्स, ठीक है, तो क्या आता है पेट्रोमिक्ट कॉन्ग्लोमरेट, जो मैंने बोला था जनरली वो क्या होता है बसाल्ट होता है, शेल होता है, फिलाइट होता है। फिर ये मेटामॉर्फिक इग्नियस सेडिमेंटरी क्लास्ट के बेसिस पे हमने कॉन्ग्लोमरेट को डिवाइड कर रखा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ट्राइंगल है, यहां पे एम है यानी कि मेटामॉर्फिक, ये सेडिमेंटरी और ये इग्नियस। ओके, तो मेटामॉर्फिक में क्या होगा शिस्टोस, शिस्ट और नाइस, ठीक है, और ये ग्रेनोब्लास्टिक या हॉर्नफेल्स, ये तीन काफी बेसिक मेटामॉर्फिक रॉक्स होती है, उनके बेसिस पे हमने डिवाइड कर रखा है। जैसे अगर यहाँ 50% से ज्यादा है तो नाइस कॉन्ग्लोमरेट या डायमेक्टाइट, अगर डायमेक्टाइट अगर मैट्रिक्स ज्यादा होगा तो हम उसको सिंपली डायमेक्टाइट बोलेंगे, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगर इधर सिस्ट है तो सिस्ट फिलाइट या स्लेट है, तो इसको हम बोलेंगे सिस्ट फिलाइट या स्लेट कॉन्ग्लोमरेट। और इधर क्या है हॉर्नफेल्सिक रॉक है या ग्रेनोब्लास्टिक रॉक है, तो जैसे क्वार्ट्स, क्वार्ट्ज क्या होती है ग्रेनोब्लास्टिक होते हैं, उसमें काफी बड़े बड़े ग्रेन्स होते हैं, ठीक है, क्वार्ट्स के, तो क्वार्ट्जाइट, ठीक है, मार्बल कॉन्ग्लोमरेट, ये आ गया ऐसे नाम, ठीक है, काफी सिंपल है। जैसे कि सेडिमेंटरी नेचर के अगर क्लास्ट हैं तो सैंडस्टोन, ठीक है, कॉन्ग्लोमरेट, लाइमस्टोन कॉन्ग्लोमरेट बेस्ड अपॉन द टाइप ऑफ सेडिमेंटरी रॉक्स, राइट, चर्ट है। फिर इधर इग्नियस की बात करें तो इधर अगर फेल्सिक नेचर के हैं तो रायलाइट, ग्रेनाइट, ठीक है, इस तरीके से आपको देखना है। तो दिस इज वेरी बेसिक, इसमें कुछ ज्यादा खास नहीं है। हम देखते हैं कि क्लास्ट का शेप, ठीक है, तो इधर आपको दिख रहा होगा रेशियो ऑफ शॉर्ट टू इंटरमीडिएट डायमीटर, रेशियो ऑफ इंटरमीडिएट टू लॉन्ग डायमीटर, ठीक है, यानी कि ये रेशियो दे रखे हैं। सो बेस्ड अपॉन द रेशियो वी हैव नेम्ड द फ्रेगमेंट्स और द क्लास्ट एज डिस्कॉइड, ऑब्लेट, इक्वांट, ब्लेडेड, ठीक है। शॉर्ट और लॉन्ग का मतलब क्या है, सिंपल सी बात, जैसे शॉर्ट डायमीटर ये है और इंटरमीडिएट डायमीटर आपका ये है, तो इन दोनों का रेशियो दे रखा है और उसके बेसिस पे हमने डिवाइड कर रखा है, ठीक है। और इंटरमीडिएट और लॉन्ग डायमीटर यानी कि जैसे लॉन्ग डायमीटर ये हो गया, इंटरमीडिएट डायमीटर ये हो गया, अगर दोनों का रेशियो क्या है वन के आसपास है तो ये क्या हो जाएगा एकदम क्यूब जैसा या रेक्टेंगल जैसा हो जाएगा, ठीक है। और
तो अगर जैसे क्यूब है तो इसको हम बोल देंगे इक्वांट, या स्फेरिकल शेप है तो इक्वांट बोलेंगे, डिस्क शेप का डिस्कोइड या ऑब्लेट बोलेंगे, ठीक है। अगर रेशियो कम है, रेशियो किसका है, इंटरमीडिएट की लेंथ कम है लेकिन लॉन्ग डायमीटर ज्यादा है, तो क्या हो जाएगा, ब्लेड शेप में हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक तरीके से क्या है, क्लास्ट के शेप है। वहीं पे कभी कभी जैसे आपको कॉन्ग्लोमरेट में इम्ब्रिकेशन देखने को मिल जाएगा, इम्ब्रिकेशन का मतलब होता है क्लास्ट एक के ऊपर एक कुछ इस तरीके से सेटल्ड रहते हैं, ठीक है, इम्ब्रिकेटेड रहते हैं, ठीक है। सो फ्लो डायरेक्शन ये कभी कभी बता देता है आपको, अगर इस शेप में रहेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप ये देख सकते हो, तो हियर यू कैन सी द इम्ब्रिकेशन ऑफ क्लास्ट, ओके, दीज आर द पेबल्स और यू कुड से कॉबल्स वगैरह, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, एंड दीज आर इंक्लाइंड इन दिस डायरेक्शन, ओके, इन दिस डायरेक्शन। सो दिस इज सेइंग दैट इन द पेलियो करंट, ओके, पेलियो करंट ऑफ द, इट कुड बी एनीथिंग, रिवर, ठीक है, लेक में या कुछ भी हो सकता है, तो उसका डायरेक्शन जो था फ्लो का डायरेक्शन, जिसने इसको इधर की तरफ धकेला है, तो फ्लो का डायरेक्शन ये कहां बता रहा है, इधर की तरफ बता रहा है। तो आपको ध्यान में रखना है कि अगर इम्ब्रिकेशन इस तरीके से होगा और एग्जाम में ये पूछेगा कि इफ इफ इट आस्क इज इन एग्जाम दैट व्हाट इज द फ्लो डायरेक्शन, ओके, तो आपको देखना है कि जो इसके बीच से आपको एक लाइन खींचनी है, और आपको देखना है कि जो एंगल है, जो आपका एक्यूट एंगल है, वो कहां की तरफ पॉइंट कर रहा है, ठीक है। तो एक्यूट एंगल विल बी लाइक दिस, ठीक है, दिस इज द एक्यूट एंगल, एंड एक्यूट एंगल इज पॉइंटिंग टुवर्ड्स दिस डायरेक्शन, राइट। तो आपको देखना है कि जो फ्लो का डायरेक्शन का होगा वो इट विल बी सेम एज एक्यूट डायरेक्शन ऑफ द इम्ब्रिकेशन, राइट, दिस इज द एक्यूट डायरेक्शन, राइट, इट इज पॉइंटिंग दिस, राइट। सो इफ दिस इज नॉर्थ, दिस विल बी ईस्ट। तो यहां पे ओरिजिन दे रखे हैं, जैसे क्वार्ट्ज कॉन्ग्लोमरेट है, ठीक है, क्वार्ट्जोस कॉन्ग्लोमरेट है या ओलिगोमिक कॉन्ग्लोमरेट है, तो ये जनरली फ्लूवियल ओरिजिन का होता है। पेट्रोमिक कॉन्ग्लोमरेट जो होते हैं, ठीक है, ये डिफरेंट क्लास, डिफरेंट काइंड के क्लास के रॉक से बने होते हैं, राइट, इंट्राफॉर्मेशनल कॉन्ग्लोमरेट, दे ड्राइव्ड विद इन द डिपोशनल बेसिन, एक्स्ट्रा फॉर्मेशन जो होते हैं वो आउटसाइड द डिपोशनल बेसिन होते हैं, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया था। और कहीं कहीं बेड्स में जो होते हैं फ्लैटन क्लास्ट आर स्टैक्ड वर्चुअली ऑन द एज, ओके, तो एज पे डिपोशनल बेसिन के एज पे अगर कोई क्लास्ट डिपॉजिटेड है ड्यू टू स्ट्रॉन्ग वेव्स, तो उसको हम बोलते हैं एज वाइज कॉन्ग्लोमरेट। इंट्रा फॉर्मेशनल कॉन्ग्लोमरेट जो होते हैं, जो कॉमनली क्या होते हैं, थिन बेड्स फॉर्म करते हैं, ओके, जनरली फ्यू मीटर्स, फ्यू सेंटीमीटर टू मीटर इन थिकनेस इनकी रहती है, और लेटरली काफी एक्सटेंसिव रहते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है कि इंट्रा फॉर्मेशनल की बात हो रही है। अब हम बात करते हैं शेल की। तो शेल आपको पता है लुटेशियस या आर्जिलेशियस सेडमेंटरी रॉक होती है, ठीक है, ये आपकी मड से मिलकर बनी होती है, स्मॉलर देन सैंड साइज होते हैं, ठीक है, एंड सिल्ट एंड क्ले टूगेदर कॉन्स्टिट्यूट मड, ये आपको ध्यान में रखना है, सिल्ट एंड क्ले टूगेदर कॉन्स्टिट्यूट मड, क्ले इज एक्चुअली स्मॉलर देन 256 मिलीमीटर, ओके, ये आपको ध्यान में रखना, तो क्ले इज द स्मॉलेस्ट पार्टिकल। अब क्ले जो होता है, क्ले से मिलकर जो रॉक बनी होती है उनको ही हम बोलते हैं शेल्स, मड स्टोन, ठीक है, वगैरह। और क्ले में आपको पता है क्ले मिनरल सबसे ज्यादा होंगे, ठीक है, कैलोनाइट, इलाइट, स्मेक्टाइट वगैरह, दीज आर ऑल क्ले मिनरल्स। तो इलाइट और क्लोराइट, ये दो जो क्ले मिनरल हैं, ये ओल्डर शेल्स में ज्यादा होते हैं, कैलोनाइट एंड स्मेक्टाइट आर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द यंगर शेल, ठीक है, दिस यू हैव टू रिमेंबर। So if you look at this diagram, you can see that clay is smaller than 1 by 256 millimeter और silt जो होता है 1 by 16 से लेकर 256 millimeter तक इसकी thickness होती है, diameter होता है। Silt से जो rock मिलके बनती है वो होती है mud stone, clay stone, silt stone, अगर blocky nature की है, ठीक है, और अगर shale जो है, shale जो होती है वो sheet में, मतलब उसके अंदर क्या होती है, facility होती है, उसको बोलते हैं facility, जो करेक्टर होता है, तो शीट में स्प्लिट अपार्ट हो जाती है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, जो मडस्टोन होता है, मडस्टोन डज नॉट स्प्लिट इनटू शीट्स,
while shale स्प्लिट इन टू शीट ओके फेसिलिटी इसके अंदर होती है शेल के अंदर तो अगर 10 मिलीमीटर से थिक का बेड है ठीक है तो उसको हम बोलेंगे बेडेड सिल्ट स्टोन मड स्टोन क्ले स्टोन और क्ले साइज कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होता है अगर मोस्टली अगर 100% क्ले है तो क्ले स्टोन बोलेंगे क्ले शेल बोलेंगे 33 से 65% क्ले है तो मड स्टोन ठीक है तो मड स्टोन में क्या होते हैं बेड अगर 10 मिलीमीटर से थिक है यानी कि 1 सेंटीमीटर से थिक है और लैमिने हैं अगर यानी कि 1 सेंटीमीटर से लेस देन 1 सेंटीमीटर थिक शीट्स हैं तो वो शेल में आ जाएगी तो ये दोनों आप में डिफरेंस आपको ध्यान में रखना है कि शेल इज जनरली स्प्लिट इंटू शीट्स ओके नाउ डिपोशनल एनवायरमेंट की बात करें शेल की तो लो एनर्जी कंडीशन काफी अच्छी रहती है शेल के डिपोशन के लिए जैसे कि आपका लेक हो गया राइट जहां पे एनर्जी बहुत कम है तो फाइन ग्रेन सेडिमेंट्स हैं जो इजीली सेटल हो जाते हैं अगर एनर्जी ज्यादा रहेगी तो फाइन ग्रेन सेडिमेंट्स क्या होते हैं ट्रांसपोर्ट भी इजीली हो जाते हैं ठीक है एनर्जी ज्यादा रहेगी जो बट इफ एनर्जी इज लो देन फाइन ग्रेन सेडिमेंट्स विल सेटल इजीली एंड फॉर्म इनटू शेल और मड स्टोन So here you can see the most common clay minerals, illite, smectite, kaolinite, chlorite. Right? So this is the kaolinite, two layer clay. ठीक है तो ये generally आप mineralogy में पढ़ोगे अभी इसमें कुछ बताने के लिए है नहीं Diagenesis मैंने आपको बता दिया था Diagenesis क्या होता है कि the formation of sedimentary rocks at very low temperature and pressure okay to 250 degrees celsius se agar kam temperature hai aur depth lagbhag 3 to 4 km hai only then we have diagenesis okay diagenesis ko bhi humne different types mein classify kar rakha hai jaise eodiagenesis mesodiagenesis telodiagenesis depending upon the depth तो एओडायजेनेसिस अकर एट वेरी शैलो डेप्थ मेसोडायजेनेसिस इज डीप बरियल अंडर कंडीशन ऑफ इंक्रीजिंग टेम्परेचर एंड प्रेशर एंड टेलोडायजेनेसिस रिफर टू द लेट स्टेज डायजेनेसिस दैट अकंपनीज टू फॉलो अपलिफ्ट ऑफ प्रीवियसली बरियड सेडिमेंट इनटू रेजिम ऑफ मेटियोरिक वाटर तो जो पुराने सेडिमेंट्स अगर अपलिफ्ट हो जाते हैं और उसके कारण फिर वापस से डायजेनेसिस होता है तो उसको हम बोलेंगे टेलोडायजेनेसिस ओके So here you can see the process of diagenesis deposition हो रहा है यहाँ पे eodiagenesis हो रहा है और उसके बाद burial होता है right फिर mesodiagenesis होता है या mesogenesis होता है okay compaction of and pore water का जो expulsion होता है rocks से ठीक है rocks में जो pores वगैरह रहते हैं बने हुए वहां से water क्या हो जाता है expelled हो जाता है in mesogenesis ठीक है तो ये सारी processes होती हैं और उसके बाद क्या होता है कभी कभी जब tectonics के कारण वापस से क्या होती है रॉक्स अपलिफ्ट हो जाती हैं उसके कारण क्या होता है टेलोजेनेसिस होता है ओके मेटियोरिक वाटर के साथ जनरली मेटियोरिक वाटर के साथ जनरली जब क्या होता है इंट्रैक्शन होता है ओके सो टेलोजेनेसिस होता है सो दिस वाज ऑल अबाउट दिस लेक्चर गाइस नेक्स्ट लेक्चर में हम सैंडस्टोन को अच्छे से पढ़ेंगे ओके इन लेक्चर नंबर 3 टिल देन स्टे सेफ एंड स्टे होम स्टे एट होम माय नेम इज स्वप्निल सिंह बिस्ट अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना Thank you.